न्यूज सामान्यांच्या हक्कासाठी नेहमी दक्ष आपलं घर लक्झरियस असावं त्यात सुख समाधान शांती नांदावी असं सर्वांच स्वप्न असतं आता हेच स्वप्न साकार करण्यासाठी मिंका रिव्हर्डेल सेवेत रुजू झाले आहे निवंतपणा अशा सर्व गोष्टी ज्यावेळी घरात असतात त्यावेळी तेथे राहणाऱ्या लोकांसाठी जीवन आनंददायी असू शकते मिंका रिव्हर्डेल हा असाच एक गेटेड व्हिला प्रकल्प आहे ज्यात नाशिकच्या निसर्गरम्य आणि पर्यावरणपूरक परिसरात शांततेत जीवनाचा आनंद हवा हवासा वाटणाऱ्या लोकांसाठी खास आणि उत्कृष्ट असा हा प्रकल्प तयार करण्यात आला आहे अलिशान आणि प्रत्येकाला हवी हवीशी वाटणारी घरे बांधण्याच्या व्यवसायातील सर्वात विश्वासार्ह नाव म्हणून ओळखल्या जाणाऱ्या ग्रुपने असाच एक पसंतीचा टुमदार निवासी प्रकल्प बांधला आहे नाशिकच्या गंगापूर रोड येथे सर्व सुखसुविधांनी युक्त असलेला मिंका रिव्हरडेल हा हिरवागार निसर्ग नदी किनारा आणि सह्याद्री पर्वत रांगांच्या कुशीत वसलेला एक आधुनिक गेटेड विला प्रकल्प आहे याबाबत अधिक माहिती एम डी प्रतीक मलकांड व संचालक मानव अग्रवाल यांनी दिली आहे ये मिनका रिवर्डियल हमारा नासिक का पहला प्रोजेक्ट है तो और मिनका का मतलब होता है कि हाउज इन जैपल्यूज और हमारा थॉट यही था कि ये प्रोजेक्ट हम इस तरह बनाए के हर फैमिली मेंबर के लिए कुछ ना कुछ इसमें सुविधा हो वो हमारा सबसे एक बड़ा ये था और दूसरा हम ऐसे कर रहे थे कि हमने इतना देखा कि अभी नया ट्रेंड जो चल रहा है वो बिल्डिंग्स अपार्टमेंट उस पर चल रहा है तो इसलिए हमने सोचा कि वी शुड डू समथिंग डिफरेंट बाई क्रिएटिंग अ बेला प्रोजेक्ट क्योंकि पहले मैं पहले से आ रहा हूँ पच्चीस साल से या ना नासिक में तो मैंने देखा कि पहले सब बिला में रह जाएगा अभी अपार्टमेंट का ट्रेंड शुरू हुआ बट आई फील दैट स्टिल ये मार्केट के लिए ये टाइप के बिला की रिक्वायरमेंट है और हम इसी तरह से ये पूरा प्लान करके प्रोजेक्ट प्लान किया हुआ है कि हर जो भी यहाँ पर आगे रहे उसका लाइफ लाएव, लाइफ इससे आगे बढ़े और ये ले हेल्दी लाइफ दैट इज आवर एंड इसमें क्या नया दिया है आपने सबसे पहले तो एक गेटेड कम्युनिटी है इसके सिक्योरिटी सिस्टम इसके अलग अलग जो फीचर्स है इसमें जो इम्यूनिटीज आ रही है दैट इज़ लिटिल बिट अबाउट द नॉर्मल प्रोजेक्ट्स एंड प्लस इसमें हर चीज़ हर बिला में हम लिफ दे रहे हैं जो कोई भी मैं प्रोजेक्ट में भी नहीं देखा है इज स्टैंडर्ड सो दीज आर देर आर मेनी थिंग्स विच हर फैमिली के हर फैमिली मेम्बर के लिए कुछ ना कुछ हो गया इसको स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है तो मल्टीपर्पज स्पोर्ट है स्विमिंग पूल्स है जिसको एम्पी थिएटर चाहिए किस बर्ड वॉचिंग करना है किड्स प्ले एरिया है दैन कॉन्सेट बना हमने कि भाई कोई उसकी कुछ ज़रूरत हो किसको कुछ चीज़ के लिए तो हम वो कॉन्सेट के थ्रू वी विल हेल्प द मेंबर लिविंग इन दिस कम्युनिटी तो मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ इसके अंदर ये ये प्रोजेक्ट जब हमने डिज़ाइन किया था ये प्रोजेक्ट के अंदर छः साल के उम्र से लेके कर नब्बे साल की उम्र तक हर एक जो भी अपने फैमिली मेंबर हैं उनके लिए कोई ना कोई तो एक्टिविटी होना चाहिए और उनको बोर्डम नहीं होना चाहिए अभी तक जितने भी प्रोजेक्ट बने आपने एक क्वेश्चन पूछा मिस्टर मलकान से कि ये प्रोजेक्ट और दूसरे प्रोजेक्ट्स में आ, क्या क्या फ़र्क है तो अभी तक जो भी नासिक के अंदर हमने देखा ट्रेंड यही चलता आ रहा है कि एक सिंगल प्लॉट लिया और उसके अंदर बंगला बना लिया और तो हमें जो जब हमने उनके साथ में वो मेंबर्स वो उनके साथ में इंटरेक्ट किया तो उन्होंने बोला कि हमारे पास में कहीं बाहर जाने के लिए जगह नहीं है हमें कहीं गार्डन नहीं मिलता हमें अगर जाना है तो क्लब जाना पड़ता है जिसके लिए दस किलोमीटर गाड़ी चला के जाओ और इसके लिए हम घर के अंदर बंद के बैठ जाते हैं तो ये ये जो प्रोडक्ट है उसके अंदर हमने जो ध्यान में रख के डिज़ाइन किया कि हर एक घर में आप घर में बंधे नहीं रहने चाहिए आप एक बार अपने ऑफिस से आए गाड़ी पार्क की उसके बाद में आपके पास में इतना बड़ा क्लब हाउस है जिसके अंदर आप अपने फ्रेंड्स को बुला के इसके अंदर बैंकुएट है इसके अंदर जिम है इसके अंदर इंडोर गेम्स रूम है सो देर इज सो मच टू डू इन दिस प्रोजेक्ट सिक्योरिटी के लिए क्या क्या प्रयोजन किया है सिक्योरिटी के लिए हमने इसके अंदर ही बहुत ही हाईफाई सिस्टम हम कंपनी से बातचीत चालू है हमारी और आ, इसको एक इतना सिक्योर्ड फीलिंग देंगे हर एक मेंबर को कि उनको एक बार घर के अंदर आने के बाद में आ, गेट के अंदर आने के बाद में उनको बिल्कुल बहुत ही सुरक्षित फील हो फीलिंग हो। है डोर फोन्स हैं और बजिंग अलार्म सिस्टम्स हैं पूरे पैर के अंदर कैमरा सिस्टम्स लगेंगे आ, विद बजर सिस्टम सेंसर्स के साथ ओके okay. लोगों को यही रिक्वेस्ट करेंगे कि हम ये हमारा पहला प्रोजेक्ट है नासिक के अंदर प्लीज कम एंड और हमने अपनी दिलो जान से ये प्रोजेक्ट बनाया बना रहे हैं और हमारी कमिटमेंट है नासिक नासिक कर से कि हम जो प्रॉमिस कर रहे हैं और जो प्रॉमिस किया है वो हम फुलफिल करेंगे ओके एंड वी विल क्रिएट अ न्यू बेंचमार्क फॉर कन्स्ट्रक्शन इन नासिक विशेष म्हणजे अपर्णा ग्रुपचा प्रमुख प्रकल्प असलेला मिंका रिव्हर डेलच्या पहिल्या टप्प्यात एकूण अडोतीस अलिशान व्हिलांचा समावेश आहे प्रकल्पाचा दुसरा टप्पा लवकरच सुरू होणार असून मिंका रिव्हर डेल आपल्या सर्व अलिशान सुखसुविधा आणि आगळ्या वेगळ्या जीवनशैलीसह नाशिकच्या नैसर्गिक परिसरात आधुनिक आणि आनंद जीवन जगत असताना स्वतःचे घर घेण्यास आणि अविस्मरणीय आठवणी निर्माण करण्यासाठी प्रयत्नशील नि आहे सिंग बावरी दक्ष न्यूज नाशिक